आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और साथ में हम रिव्यू करेंगे इसका एंट वैल्यू कंपनी का वायरलेस कीबोर्ड और माउस। सबसे पहले इसकी पैकेजिंग की बात करें तो ये अमेजन प्राइम से मैंने मंगाया है। इसका जो पैकेजिंग है बहुत ही प्राइम टाइप्स का है, ये बहुत अच्छा क्वालिटी का पैकेजिंग किया है कंपनी ने। और ये जो टेप लगा है पेपर का टेप है, यानी इन्वायरमेंट के ऊपर भी ध्यान दिया गया है, क्योंकि पन्नी वाले टेप में क्या होता है कि वो पूरी तरह से डिसॉल्व नहीं होता है। तो देखते हैं इसमें क्या है। पहला जो कीबोर्ड था वो फ्लिपकार्ट कंपनी का था, मेरा वायरलेस और कीबोर्ड था और माउस भी वायरलेस ही था। लेकिन मेरी वाइफ को गुस्सा आ गया क्योंकि मैं ऑफिस का काम घर में करता था, बस कीबोर्ड को फोड़ के दो टुकड़ा कर दिया। देखिए इतना सारा पेपर भरा हुआ है, काम आएगा किसी न किसी। चलते हैं आगे की ओर। ये रिसिप्ट है और ये आज ही डिलीवर हुआ है, यानी कि 12 अप्रैल 2024 को। इतने बड़े पैकेजिंग में देखिए ये कीबोर्ड और माउस है। अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये काफ़ी स्लिम लग रहा है, इसका आउटफिट ही अगर इतना स्लिम है तो सोचिए अगर इसके अंदर जो कीबोर्ड है और माउस है वो कितना और छोटा टाइप का होगा। ये काफ़ी सस्ता कीबोर्ड है, इसका जो प्राइस है केवल 599 रुपीज़ है, क्योंकि इसके टूटने के चांसेस फिर से हो सकते हैं, इसीलिए मैंने सस्ता कीबोर्ड ही लिया है। क्योंकि मेरा जो टारगेट था HP का या डेल का कीबोर्ड लेने का था, वायरलेस का। लेकिन कभी फिर भविष्य में ऑफिस का काम घर में करना पड़े और मेरी वाइफ कीबोर्ड को तोड़ ना दे, इसीलिए बजट में ये कीबोर्ड फिर से मैंने लिया है। वो तो अच्छी किस्मत थी हमारे सर की जिन्होंने अपना लैपटॉप नहीं दिया वर्क करने के लिए, नहीं तो हो सकता था लैपटॉप ही ना बचता। चलिए देखते हैं। ये माउस है, ये हाइट में बहुत ही एकदम थोड़ा सा दबा हुआ सा है। उसकी क्वालिटी ठीक है, बस काम चल जाएगा अपना इससे। इसमें सेल लगेंगे और सेल की इसमें क्या होता है, जैसे आज तक मैंने जितना भी माउस देखा है सब में सिंगल सेल लगती है, लेकिन इसमें रिमोट वाले जो छोटे सेल आते हैं 2 लगते हैं। यहाँ पे इसका डोंगल गायब है, तो डोंगल गया कहाँ? कहीं डोंगल दिया ही तो नहीं। अच्छा देखते हैं। डोंगल गायब है, डोंगल नहीं मिलेगा तो कैसे चलेगा? फाइनली ये कीबोर्ड है। इसकी बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, मतलब बजट के हिसाब से ये ठीक है। इसका जो प्लास्टिक है, पहले जो मैंने कीबोर्ड लिया था फ्लिपकार्ट से लिया था और उसका जो प्राइस था लगभग 899 रुपीज़ का था। वो काफ़ी प्राइम था और लंबे समय तक टिका। इसके बटन्स राउंड शेप में है। अगर आप स्क्वायर शेप वाले बटन पे टाइपिंग करके थक चुके हैं या उन कीबोर्ड को देख के बोर हो रहे हैं तो आप एक बार ये ट्राई कर सकते हैं। देखते हैं इसमें बैटरी कहाँ लगती है। यहाँ पे देखिए डोंगल यहाँ पे दिया गया है, बहुत बढ़िया। मैं भी सोच रहा था डोंगल कहाँ खो दिया, अगर डोंगल नहीं मिलता तो मुझे रिटर्न करना पड़ता। और कीबोर्ड में एक सिंगल सेल लगता है, जो मोटे वाला सेल होता है ना, जो घड़ी में लगता है। पहले 5 रुपए का आता था, पता नहीं कितने का आता है, 10 में आता होगा।
चलिए हमें तो इसका यूज़ करना है, इसे निकालते हैं। मैं इसमें इसको वापस डाल रहा था, तो एक बार इस कीबोर्ड को हम ट्राई करते हैं। चलिए ठीक है, फाइनली हम इसे बाहर निकालते हैं। इसको स्टार्ट करने के लिए हमें 2 सेल की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि मेरे पास पड़े हैं पैक किए हुए। और इसके लिए जो बैटरी की ज़रूरत है वो पुराने वाले माउस से इसमें लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं पुराना माउस कहाँ है। चलिए ये हम लगा चुके हैं, और इसमें कोई लाइटिंग वाइटिंग नहीं दे रखी है, जिससे कि मतलब ये पता लग जाए। चलिए डोंगल लगाने के बाद देखते हैं क्या रिस्पॉन्स रहता है। फिलहाल हम इसकी कवर को लगाते हैं, क्योंकि कई बार इस तरह के जो कीबोर्ड होते हैं, जब डोंगल इंसर्ट होता है तभी कीबोर्ड रिस्पॉन्स करता है। इससे पहले आप कितना भी बटन प्रेस कीजिए कुछ असर नहीं होता। चलिए 2 बैटरियाँ, मुझे नहीं पता था कि एक नई कीबोर्ड और माउस में लगाना पड़ेगा मुझे। चलिए देखते हैं, ये अच्छे से लग चुका है, और बारी है अब दूसरे सेल की। ये भी अच्छे से लग चुका है। माउस ब्लिंक किया जैसे ही ये इंसर्ट हुआ है। अब इसके ढक्कन को लगाते हैं, और भैया इसको थोड़ा इसमें ट्राई करते हैं क्या होता है। डोंगल की क्वालिटी बस बजट के हिसाब से ठीक है। चलिए इंसर्ट करके देखते हैं। इसमें फिलहाल कोई लाइटिंग वाइटिंग तो नहीं है, ना नम लॉक का है, ना ही कैप्स लॉक का है, और ना ही स्क्रॉल लॉक का। कोई लाइटिंग नहीं है, केवल एक इंडिकेटर लाइट है। अगर आपकी बैटरी डेड होगी तो इंडिकेट करेगी। फिलहाल बैटरी डेड नहीं है। माउस हमारा अच्छे से काम कर रहा है। ये जो कीबोर्ड है मल्टीमीडिया कीबोर्ड नहीं है, इसमें जैसे सिंपल कीबोर्ड होता है जस्ट वैसा ही है। ना इसमें कोई फंक्शन की है। यहाँ पे आपको एक स्टार्ट बटन मिल जाता है, यहाँ भी एक स्टार्ट बटन है। उसके बाद इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है एवरेज से थोड़ा सा लो है, क्योंकि एवरेज तो नहीं कहेंगे इसे, बस ठीक है। अगर आप ये टेक्सचर देख पा रहे होंगे तो ये इसकी क्वालिटी को बता रहे हैं। इसमें लगे हुए ये स्क्रू, ये भी इसकी क्वालिटी को बता रहे हैं कि हाँ कैसी क्वालिटी है इसकी। यहाँ पे आपको एक स्पॉटर मिल जाता है। बजट के हिसाब से ये कीबोर्ड बिल्कुल ही ठीक है। अगर आप टाइपिंग सीख रहे हैं तो आप इस तरह का कीबोर्ड ले सकते हैं, जो कि काफ़ी आपके बजट में आएगा। ये कीबोर्ड तो ठीक है यूज़ के हिसाब से, लेकिन ये माउस का जो ये बल्ब है ये कंटिन्यूसली ब्लिंक ही हो रहा है, जबकि इसे बंद हो जाना चाहिए था। अगर इसका यूज़ हो तभी ये जलना चाहिए था। इसका मतलब इस माउस में बैटरी का कंजप्शन बढ़ने वाला है। वैसे माउस का यूज़ मैं करता नहीं हूँ, लेकिन ठीक है फिर भी कोई बात नहीं, रखा रहेगा अपना। उसके बाद ये वीडियो मैं चाहता तो रिव्यू का जो वीडियो है मैं दिन में बनाना चाहता था, लेकिन दिन में बना नहीं पाया, क्योंकि आज स्कूल से थोड़ा लेट आना हुआ, जिसकी वजह से फिर बच्चे को पढ़ाना, फिर घर पे एक ट्यूशन, उसके बाद फिर ये वीडियो बनाया, जिसकी वजह से शाम हो गई। अगर आप इसे चेकआउट करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।